بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید ہے دوستو آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. آج ہمارا سی پلس پلس لینگویج کا لیکچر نمبر 81 ہے, جس میں میں آپ کو ملٹیپل فنکشنز کلاس کے اندر کریٹ کرنا سکھاؤں گا. وہ آپ نے سیکھی ہوں میں پہلے بھی آلریڈی لیکچر نمبر 79 میں, لیکچر نمبر 80 میں, ان کو کال کرنا بھی آپ کو آتا ہے. لیکن آج ہم جو نئی چیز سیکھنے والے ہیں وہ یہ ہے, اور وہ نئی چیز ہم نے آلریڈی فنکشن کے کنسیپٹ کے اندر دیکھی تھی. لیکن آج اس دفعہ چونکہ میں آپ کو کلاس سمجھا رہا ہوں اور کلاس کے اندر کیسے فنکشن کے اندر وہ چیزیں اپلائی ہوتی ہیں, وہ بھی آج اس کلاس کے اندر کلاس کے لحاظ سے سمجھاؤں گا. اور وہ ٹاپک کیا ہے, فنکشن کو کال بائی ویلیو کیسے ہوتی ہے, کال بائی ویریبل کیسے ہوتا ہے, اور کال بائی ریفرنس کیسے ہوتا ہے. یہ ہم نے تینوں کنسیپٹ دیکھے تھے اپنے فنکشن کی ٹاپک کے اندر. لیکن اب چونکہ ہم کلاس پڑھے اور کلاس کے لحاظ سے بھی یہ تینوں ٹاپک اسی لیکچر نمبر 81 میں آپ کو سکھاؤں گا. لیکچر اسٹارٹ کرنے سے پہلے دوستو, اگر اب تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر دیجیے, تاکہ اس طرح کے اچھے اچھے انفارمیٹیو ویڈیو جب میں اپلوڈ کروں تو اس کی نوٹیفکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے, اور ساتھ بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیجیے. اور ساتھ آج کی اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو پلیز ہماری ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے. اور اس کے ساتھ دوستو, میں HTML کی لیکچر سیریز بھی میری اپلوڈ ہو چکی ہیں. اس کے علاوہ میری MySQL کی ڈیٹا بیس اگر آپ نے سیکھنی ہے تو وہ بھی لیکچر اویلیبل ہے. اس کے علاوہ ڈیٹا لاجک ڈیزائن اگر آپ نے لیکچر لینے ہیں وہ بھی اویلیبل ہے. من ٹرم, میکس ٹرم, یہ ساری اپ ٹو سو آن, اوکے. API کیا ہوتا ہے, PI کیا ہوتا ہے, یہ ساری آلریڈی میری پلے لسٹ کے اندر یہ ساری ویڈیوز موجود ہیں. اس کے علاوہ دوستو, میرے دوسرے چینل اسلام اینڈ اسٹڈی کا لنک نیچے ڈسکرپشن پارٹ میں دے دیا گیا, وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کو C++ کے میرے تمام پیچھے پریویس جو میں نے پروگرام کریٹ کرے تھے, پروجیکٹ کریٹ کرے تھے, ان کا اگر سورس کوڈ چاہیے تو سورس کوڈ نیچے ڈسکرپشن پارٹ میں میرے فیس بک گروپس کا لنک دے دیا گیا. اب میرے وہاں پہ فیس بک گروپ ہے, اللہ پاک ہیں, ان کو اسے جوائن کریں اور وہاں سے جا کے آپ سارے سورس کوڈ حاصل کر سکتے ہیں. اور نیکسٹ انشاءاللہ یہ صرف 9-10 لیکچرز کے بعد دوبارہ پھر انشاءاللہ میں پروگرام بنانا اسٹارٹ کرنے والا ہوں ایڈوانس لیول پہ, تو ان کا سورس کوڈ بھی آپ کو اویلیبل کر دیا جائے گا. دوستو اب جلدی سے جو ہے نا ملٹیپل فنکشن کریٹ کر لیں. تو فنکشن کیسے کریٹ ہوتے ہیں یہ آپ کو پتا ہے کہ سب سے پہلے ہم کوئی فنکشن کریٹ کرنا ہو تو اس کی ریٹرن ڈیٹا ٹائپ بتاتے ہیں, دین فنکشن کا نام ہوتا ہے. تو میں یہاں پہلا فنکشن لکھوں گا سم, دین راؤنڈ کرلی بریسز, دین اس کی باڈی. اوکے, تو یہ ہو گیا میرا پہلا فنکشن. اوکے, تو اس کو میں کہہ لیتا ہوں کاپی. تو یہ مجھے چار فنکشن بہت ہیں. اوکے, تو یہ میں نے چار فنکشن بنا لیے, اور اس کا نام میں رکھ لیتا ہوں سب. اوکے, یہ میں اپنا تیسرا فنکشن بنا لیتا ہوں, اس کا نام میں کیا رکھوں جی, مل, اور اس کا نام ہم رکھ لیتے ہیں ڈیو. اوکے, تو یہ میں نے دیکھے ملٹیپل فنکشن کریٹ کر لی ہیں. اب ان کے اندر ہم لائن آف کوڈ لکھ دیتے ہیں کیسے کیسے. سمپل سی آؤٹ, اسے ہم باقی سب میں پیسٹ کر دیتے ہیں. تو یہ دیکھیں, یہ ہمارے فنکشن سکسیزفلی ہو چکی ہے کمپلیٹ. اب میں یہاں پہ لکھتا ہوں سب, یہاں پہ میں کر دیتا ہوں مائنس. اوکے, اس طرح میں یہاں پہ آتا ہوں اور یہاں پہ کرتا ہوں ملٹیپلیکیشن, اور یہاں پہ آتا ہوں اور یہاں پہ کر دیتا ہوں ڈویژن. اب یہاں میں نام بھی چینج کر لیتا ہوں, یہاں میں رکھ لیتا ہوں مل, اور یہاں میں نام رکھ لیتا ہوں جی ڈیو. اوکے, یہ آپ کو اتنی سمجھ آ گئی. اگر آپ کو دوستوں کہیں کنفیوژن ہو تو آپ مجھے دوبارہ سے کمنٹ باکس کے اندر بھی پوچھ سکتے ہیں. اوکے, یہ دیکھیں میں نے چار فنکشن کریٹ کیے, اور ان فنکشن کو اب میں نے ویلیو کیسے, یہ آپ دیکھیں اے اور بی دو ویلیو, دو ویریبل ہیں, ان کے پاس کوئی ویلیو ہو گئی. یہ ویلیو کہاں سے آئے گی, یہ ویلیو دیکھیں میں نے کلاس کے اندر نہیں دی ہے. اوکے, تو ان دونوں کی ویلیو میں پیرنٹ سے بھجواؤں گا. پیرنٹ کون, پیرنٹ وہ ہوتا ہے دوستوں آپ کو پتا ہے, ایسا فنکشن جو کسی دوسرے فنکشن کو کال کرتا ہے, جو کال کرتا ہے اسے ہم پیرنٹ کہتے ہیں. جو کال کیا جاتا ہے, جس کو کال کیا جاتا ہے وہ ہمارے پاس چائلڈ ہوتا ہے. میں کال اس کو کر رہا ہوں اس فنکشن کو, تو یہ میرے پاس چائلڈ ہوگا, لیکن کال کون کر رہا ہے, مین کال کر رہا ہے, تو مین پیرنٹ ہوگا. دوستو اگر ہم نے پیرنٹ سے کوئی ویلیو بھجوانی ہے تو اسے ہم کہتے ہیں کال بائی ویلیو, کال بائی ویریبل. اس کی تین ٹائپس ہوتی ہیں, کال بائی ویلیو, کال بائی ویریبل, اینڈ کال بائی ریفرنس. ہم یہ تینوں چیزیں سیکھیں گے اسی ویڈیو کے اندر. اوکے, تو یہ دیکھیں یہ میں نے ملٹیپل فنکشن کریٹ کی ہے, لیکن ان فنکشن کو میں کال کروانا چاہتا ہوں کہاں پہ, مین کی باڈی کے اندر. اور مین کیا ہے, مین ایک ایکسٹرنل باڈی ہے, یہ اس کلاس کا حصہ نہیں ہے, کیونکہ یہ کلاس یہاں پہ آ کے ٹرمینیٹ کر گئی ہے. اوکے, تو آپ کو پتا ہے اگر کسی کلاس کے کسی ڈیٹا ممبر کو کلاس کی باڈی کے باہر کسی ایکسٹرنل باڈی کے اندر ریڈ کروانا ہو تو دوستو اس کے لیے ہم جو ایکسیس اسپیسیفائر یوز کرتے ہیں اسے ہم کہتے ہیں پبلک ایکسیس اسپیسیفائر. تو آپ کو پتا ہے میں نے پریویس ویڈیو میں آپ کو یہ بہت اسٹیپ بائی اسٹیپ, اگر دوستو وہ ویڈیو سے آپ کو کہہ رہا ہوں, اگر نہیں دیکھی تو پہلے وہ ویڈیو ساری میری دیکھ رہے ہو کہ جس کے اندر میں نے ساری چیزیں سمجھائی ہیں, ایکسیس اسپیسیفائر کیا ہوتے ہیں, کال بائی فنکشن کیا ہوتا ہے, یہ ساری چیزیں میں نے سمجھائی ہوئی ہیں. اوکے, تو یہاں پہ اب میں جو ایکسیس اسپیسیفائر یوز کروں گا وہ ہوگا پبلک.
और एक्सेस स्पेसिफायर के आगे कॉलन आता है। ओके, ये बात आपने याद रखनी है। अब देखें, ये मैंने एक्सेस स्पेसिफायर लगा दिया पब्लिक, इस पब्लिक के अंदर जितना भी आप ये नीचे कोड है ये सारे का सारा इस क्लास के अंदर भी यूज हो सकता है। इस क्लास का अगर आप चाइल्ड क्रिएट करें उसमें भी यूज हो सकता है, और इसे अगर हम किसी एक्सटर्नल बॉडी के अंदर यूज करें तो यहाँ पे भी यूज हो सकता है। तो सिंपल मैंने क्या करना है, मैंने सबसे पहले जो है इस सम नाम के फंक्शन को जो क्लास के अंदर डिफाइन किया गया इसको मैंने रीड करवाना है, कॉल करना है। तो कॉल कैसे करते हैं, अगर वो दोस्तों फंक्शन आजाद हो, मतलब किसी बॉडी का हिस्सा ना हो, तो हम सिंपल डायरेक्ट उसका नाम देते हैं। लेकिन अगर वो किसी बॉडी के अंदर हो, जैसे ये देखेंगे अभी ये सारे फंक्शन अभी किसी बॉडी का हिस्सा, कौन सी बॉडी का, कैल नाम का जो क्लास है उसकी बॉडी का ये हिस्सा है। तो अगर दोस्तों कोई फंक्शन किसी बॉडी का हिस्सा हो तो उसका फिर प्रॉपर पूरा पाथ बताना पड़ता है कि वो इस वक्त वो फंक्शन कहाँ पड़ा हुआ है। तो मेरा जो सम नाम का फंक्शन है वो इस वक्त कैल नाम की जो क्लास है उसके अंदर पड़ा हुआ है। तो हम आपको पता है अगर किसी क्लास को किसी बॉडी को एक्सेस करना हो तो हम उसका ऑब्जेक्ट बोलते हैं। तो ऑब्जेक्ट क्रिएट कैसे करते हैं, सिंपल मेन के अंदर आके एक तरीके का यहाँ भी है, यहाँ भी आप ऑब्जेक्ट क्रिएट कर सकते हैं, मतलब कि बॉडी टर्मिनेटर लगाने से पहले। और एक तरीके का यह है कि आप मेन के अंदर आके जिस बॉडी का ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है उस बॉडी का नाम बोलें, देन उसका ऑब्जेक्ट जो भी अपने ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दें, जो भी आपने ऑब्जेक्ट का नाम रखना है वो नाम रख दें। तो मैंने यहाँ नाम रखा कैल, उसकी बॉडी का नाम, देन सी उसका ऑब्जेक्ट। अब मैंने जब भी इस कैल नाम की क्लास को एक्सेस करना है तो मैं क्या लिखूंगा, सी, तो मैंने लिखा सी डॉट। तो डॉट क्या करता है, डॉट परमिशन देता है अंदर जाने की। मैंने लिखा सी जिस बॉडी का ऑब्जेक्ट है उसके पास जाओ, डॉट उसके अंदर जाओ, उसमें जो सम नाम का फंक्शन है उसको रीड करो। ओके, तो ये उसे कॉल कर देगा, उसे रीड करेगा उसे इसी तरह 200 सी डॉट। मैंने कॉल करना है किसको, अब दूसरे नंबर में मैंने कॉल करना है सब वाले फंक्शन को, देन तीसरे नंबर में मैंने कॉल करना है मल वाले फंक्शन को। ओके, तो देन चौथे नंबर में मैंने कॉल करना है सी डॉट डिव वाले फंक्शन को। तो सिंपल ये देखें, ये मैंने चारों फंक्शन को स्टेप बाय स्टेप कॉल कर दिया। अब देखें, मैंने कॉल तो किया लेकिन कॉल पे वैल्यू नहीं अभी भिजवाई। तो सिंपल मैं पहले वैल्यू भिजवाना सिखा देता हूँ आपको। तो वैल्यू आपको पता है कैसे भिजवाते हैं, आपने अगर मेरी वीडियो देखी है तो आपको अच्छे तरीके से कंसेप्ट क्लियर है। कॉल बाय वैल्यू ये होता है कि अगर हम किसी फंक्शन को कॉल करें और इन राउंड वाली ब्रेस में देन डायरेक्ट वैल्यूज पास करें, फॉर एग्जाम्पल पहली वैल्यू 10 देन दूसरी वैल्यू 20, तो दिस इज अ कॉल बाय वैल्यू कि आप डायरेक्ट वैल्यू कॉल कर रहे हैं फंक्शन को और साथ क्या भी जुड़वा रहे हैं, वैल्यू भी जुड़वा रहे हैं। इन्हें हम कहते हैं नंबर ऑफ पैरामीटर्स। तो आप कितने नंबर ऑफ पैरामीटर भी जुड़वा रहे हैं, दो। तो दोस्तों जितने नंबर ऑफ पैरामीटर फंक्शन को भी जुड़वाएं उस फंक्शन के इन राउंड कर्ली ब्रेसेस में आके बताना पड़ता है कि मैं कितने नंबर ऑफ पैरामीटर अपने पेरेंट से लूंगा। तो पेरेंट कौन है, मेन। मेन कितने फंक्शन पैरामीटर भी जुड़वा रहा है, दो। कौन कौन से, एक 10 वैल्यू एक 20 वैल्यू। दोनों कौन किस डाटा टाइप की है, न्यूमेरिक डाटा टाइप की है, इंट डाटा टाइप की है। ओके, तो सिंपल दोस्तों जितने आप नंबर ऑफ पैरामीटर हासिल करें अपने पेरेंट से उन तमाम नंबर ऑफ पैरामीटर का यहाँ राउंड कर्ली ब्रेसेस में बताना पड़ता है स्टेप बाय स्टेप कि पहली वैल्यू कौन सी है, उसकी डाटा टाइप क्या है। तो पहली वैल्यू देखें 10 है ना, पहली वैल्यू आपके पास क्या है 10। तो ये देखें पहली वैल्यू आपके पास 10 है तो उसकी डाटा टाइप क्या है, इंटीजर। तो आप यहाँ पे आके डाटा टाइप बताएंगे कि पहली वैल्यू की डाटा टाइप है इंट और उसको किस वेरिएबल में सेव करवाना, उस वेरिएबल का नाम। तो मैंने वेरिएबल का नाम रखा ए। देन मैंने अब दूसरा पैरामीटर सेव करवाना तो उसके लिए मैंने देन कॉमा दूंगा क्योंकि अभी एक और दो पैरामीटर नीचे से आ रहे हैं मुझे। ओके, तो अब जो दूसरा पैरामीटर है वो है 20, उसकी डाटा टाइप क्या है इंट और उसे मैं किसी में सेव करवाना है बी वेरिएबल में। तो सिंपल दोस्तों अगर आपने ये कंसेप्ट नहीं देखे नंबर ऑफ पैरामीटर वाले तो वो आप मेरी प्रीवियस वीडियो फंक्शन वाली देख सकते हैं जिसमें मैंने नंबर ऑफ पैरामीटर स्टेप बाय स्टेप सिखाए हुए हैं। तो अब देखें पहली वैल्यू 10 ए वेरिएबल में सेव हो जाएगी, देन दूसरी वैल्यू जो 20 नीचे से आएगी पेरेंट की तरफ से वो बी वेरिएबल में सेव हो जाएगी। इसी तरह दोस्तों हम क्या करते हैं फिर इस सब वाले फंक्शन को भी कॉल बाय वैल्यू करते हैं। तो सिंपल कॉल बाय वैल्यू करने का तरीका क्या है, मैंने आपको बता दिया, डायरेक्ट वैल्यू पास करते हैं। मैंने पहली वैल्यू दी 20, सॉरी दूसरी वैल्यू दी 10। अब इस दफा मैंने पहली वैल्यू 20 देन दूसरी वैल्यू 10। तो देखें मैं ऊपर जाऊंगा और यहाँ पे जो सब नाम का फंक्शन है वो कौन सा, ये वाला। तो इस सब नाम के फंक्शन में पहली वैल्यू की डाटा टाइप क्या है इंट, तो मैंने बताया पहली नंबर ऑफ पैरामीटर की डाटा टाइप है इंट, देन उसे मैं सेव करूंगा ए वेरिएबल में, देन कॉमा, देन दूसरे वैल्यू की डाटा टाइप क्या है इंट, देन उसे मैं सेव करूंगा बी वेरिएबल में। तो देखें इस ए और बी की वैल्यू को अब इस फंक्शन के अंदर मैं कहीं भी यूज कर सकता हूँ। ओके, अब देन दोस्तों नेक्स्ट टाइम मैं पास करूँगा कॉल बाय वेरिएबल। कॉल बाय वेरिएबल दोस्तों ऐसे होता है कि अगर आप वेरिएबल पास कर रहे हो तो उन जो वेरिएबल आपने किसी फंक्शन को पास करने होते हैं उन वेरिएबल का पहले मेन की बॉडी के अंदर डिक्लेयर होना लाजमी है। तो उसे हम डिक्लेयर कर लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल मैंने दो वेरिएबल बनाए इंट टाइप के इंट ए कॉमा बी। ओके, तो ये मैंने दो वेरिएबल बनाए, देन इनको अभी मैं वैल्यू साथ ही इनिशलाइज कर देता हूँ। आपकी मर्जी, आप खुद इनिशलाइज कर दें वैल्यू या यूजर से ले लें, वो आपकी मर्जी है। ओके, तो सिंपल मैंने कहा इंट ए इक्वल टू 10 देन बी इक्वल टू 10। तो देखें मैंने दो वेरिएबल बनाए मेन की बॉडी के अंदर, एक ए नाम से एक बी नाम से, और दोनों को वैल्यूज असाइन कर दी है, ए को 10 और बी को भी 10। अब इन दो वेरिएबल्स को अगर आप किसी फंक्शन को पास करें तो इसे हम कहते हैं कॉल बाय वेरिएबल। ओके, जैसे पहला मैं वेरिएबल पास कर दूंगा ए, देन दूसरा वेरिएबल मैं पास करूंगा बी। तो अब देखें अब आप डायरेक्ट आगे आप क्या कर रहे थे, डायरेक्ट वैल्यू असाइन कर रहे थे, लेकिन अब आप क्या कर रहे हैं, अब आप मल नाम के फंक्शन कॉल कर रहे हैं विद
वेरिएबल, क्या वेरिएबल आप डायरेक्ट पास कर रहे हैं, कोई वैल्यू नहीं दे रहे ओके। तो अगर आप दोस्तों डायरेक्ट वैल्यू ना दें बल्कि वेरिएबल पास करें तो क्या होता है, इसे हम कहते हैं कॉल बाय वेरिएबल। तो आप देखें ये ए पहला वेरिएबल है ए और दूसरा वेरिएबल बी, अब ये किसके पास जाएगा, ये इस मल नाम के फंक्शन के पास। तो अभी भी और अभी भी चाहे आप दोस्तों वैल्यू पास करें या वेरिएबल पास करें, इसे हम कहते हैं नंबर ऑफ पैरामीटर्स। तो पहला पैरामीटर कौन सा, ए वाला, तो उसकी डायरेक्ट वही तरीका सेम है दोस्तों, तरीका चेंज नहीं होता है, नंबर ऑफ पैरामीटर का लिखने का तरीका चेंज नहीं होता है। अगर आप कॉल बाय वैल्यू करें फिर भी आपको ये चीज़ें रेफरेंस पास करना पड़ता है कि उसकी डाटा क्या है ठीक है, और उसको किस वेरिएबल में सेव करवाना है ओके। तो ये सब में सेम है ओके। तो यहाँ भी अब मल नाम के फंक्शन में जो नीचे से दो वेरिएबल आ रहे हैं, इन दो वेरिएबल की पहले वेरिएबल की इन्फॉर्मेशन आप दें, दैन दूसरे वेरिएबल की इन्फॉर्मेशन दें। तो पहला वेरिएबल है ए, इसकी डाटा क्या है इंट, तो ये कहाँ से पता चलता है, यहाँ से देखें जहाँ पर हमने इनको डिक्लेयर किया हुआ वहाँ से पता चल जाएगा कि ए की वेरिएबल की डाटा क्या इंट। तो यहाँ पर आप बताएं कि जो नीचे से मल को जो वेरिएबल पहला आ रहा है उसकी डाटा है इंट, और इसको मैं सेव करवाऊंगा ए वेरिएबल में ओके। और दोस्तों ये भी मैंने आपको बताया था कि अगर जो वेरिएबल आप भिजवा रहे हैं वो और जिन वेरिएबल में सेव कर रहे हैं अगर उनका नाम सेम भी हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्यों, क्योंकि ये जो ए और बी वेरिएबल मैं यहाँ पे बनाने लगा हूँ ये किसके हैं, ये इस क्लास के अंदर कैल नाम की जो क्लास है उसके अंदर जो मल नाम का फंक्शन है उसके हैं, जबकि यहाँ पर ये जो ए और बी वेरिएबल है ये किसके हैं, ये इस मेन के फंक्शन के हैं, तो लिहाजा दोनों का एक दूसरे से कोई लिंक नहीं है। तो लिहाजा यहाँ पर आप दूसरा वेरिएबल कौन सा, बी, तो उसकी डाटा पहले बताएंगे, उसकी डाटा पे इंट, और उसको किस में सेव करवाएंगे, उसकी वैल्यू जो आएगी नीचे से उसको मैं सेव करूँगा बी वेरिएबल में ओके। देन इस तरह अब मैं करूँगा कॉल बाय रेफरेंस, तो कॉल बाय रेफरेंस भी दोस्तों सेम है कॉल बाय वेरिएबल की तरह होता है ओके। सिंपल आप वेरिएबल पास कर दें ए कॉमा बी, लेकिन कॉल बाय रेफरेंस में नीचे कोई चेंज नहीं होती, जैसे कॉल बाय वेरिएबल करते हैं वैसे सेम एज कॉल बाय रेफरेंस भी करते हैं ए कॉमा बी ओके, वेरिएबल भी जवाते हैं, लेकिन ऊपर जाके थोड़ी सारी चेंजिंग होती है, वो क्या, पहले आपने बताना होता है एक जो पहला वेरिएबल है उसकी डाटा क्या है इंट, देन दोस्तों उसको किस में सेव करवाना है ए वेरिएबल में, देन कॉमा मैंने दिया, दूसरा जो वेरिएबल है उसकी डाटा क्या है जी इंट, और उसको किस में सेव करवाना है बी वेरिएबल में। अब देखें अब इन दोनों में फ़र्क क्या है, देखें जो मैंने कॉल में वेरिएबल किया था उसमें भी ए और बी भिजवाया, ऊपर जाके मैंने उसकी डाटा बताई देने जिसमें वो वैल्यू सेव करवानी उसका वेरिएबल का नाम, यहाँ पे मैंने क्या किया वेरिएबल भिजवाए और ऊपर जाके उनकी डाटा बताई देने जिसमें वो वैल्यू सेव करवानी है वो वैल्यू के लिए मैंने वेरिएबल डिक्लेयर की है। तो देखें फ़र्क क्या, फ़र्क दोस्तों यहाँ पर आता है, जहाँ पर आप वैल्यू ले रहे हैं ना सिंपल आपने यहाँ पर क्या करना है, उन तमाम वेरिएबल के नाम जितने भी यहाँ पे मतलब मीन्स आप जितने भी यहाँ पे नंबर ऑफ पैरामीटर बनाएंगे हर नंबर ऑफ पैरामीटर का जो नाम आप बना रहे हैं ओके, उस नाम से पहले आप क्या करेंगे एंड का ऑपरेटर लगाएंगे ओके। तो ये देखिए मैंने नाम से पहले क्या किया एंड का ऑपरेटर, देन इसी तरह बी से पहले भी मैं नाम एंड का ऑपरेटर ओके। इस तरह अगर आपको सुन आगे भी कोई आगे भी अगर कोई वेरिएबल होता तो उसके भी नाम से पहले मैं क्या करता एंड का ऑपरेटर लगाता। दोस्तों इसके साथ क्या होता है, इसके साथ ये होता है ये एंड का ऑपरेटर ये जाहिर कर रहा है कि यहाँ से ये जो ए और बी वेरिएबल है ये मेमोरी में डिक्लेयर नहीं होंगे बल्कि क्या करेंगे अपने पेरेंट से आने वाले जो वेरिएबल है मतलब कि अपने पेरेंट मीन्स मेन से आने वाले जो वेरिएबल की वैल्यूज हैं उनको ही ये पॉइंट आउट करेंगे। ए का मतलब होता है ये एड्रेस पास कर रहा है ओके, ये मीन्स ये नीचे से आने वाले वेरिएबल के एड्रेस को पॉइंट आउट कर रहे हैं, ये खुद से अपनी वैल्यूज मतलब कि अपनी जगह मेमोरी के अंदर डिक्लेयर नहीं करेंगे। ये फायदा होता है कॉल बाय रेफरेंस का, इसमें सिंपल ये सेम है कॉल बाय वेरिएबल की तरह का होता है, लेकिन जहाँ पर हम नंबर ऑफ पैरामीटर बताते हैं ना यहाँ पर नंबर ऑफ पैरामीटर के अंदर नाम से पहले किसी वेरिएबल के नाम से पहले हम क्या करते हैं एंड का ऑपरेटर लगाते हैं। तो ये आपको क्लियर आप हो गया होगा। तो ये था कॉल बाय वैल्यू, कॉल बाय वेरिएबल और कॉल बाय रेफरेंस ओके। तो अब मैं इसे करता हूँ जी कंपाइल एंड रन, तो आपके देखें ये आपके सामने आ चुका है। देखिए पहली मैंने वैल्यू दी 10 देन 20, तो सम के अंदर आया 20 प्लस 10 इक्वल टू 30। देन देखिए मैंने दूसरी वैल्यू दी सब के अंदर मैं क्या भिजवाया पहली वैल्यू 10 20 दूसरी वैल्यू 10, तो 20 माइनस 10 इक्वल टू 10, तो देखिए दूसरा जवाब आया 10। देन तीसरा जब मैंने कॉल किया मल नाम के फंक्शन को, तो देखें मल नाम के फंक्शन मैंने कॉल किया और उसमें भिजवाया ए और बी, और ए की वैल्यू थी 10 बी की वैल्यू थी 10, 10 मल्टीप्लाई 10 इक्वल टू 100 ओके। देन मैंने कॉल पर रेफरेंस किया डिव के अंदर, इसके अंदर मैंने ए और बी भिजवाया, ए की वैल्यू थी 10 बी की वैल्यू थी 10, 10 डिवाइड बाई 10 इक्वल टू 1, तो ये देखें हमारा सक्सेसफुल रिजल्ट आ चुका है। ये मैंने कंपाइल नेक्स्ट एंटर किया सॉफ्टवेयर क्लोज कर गया। ये था दोस्तों आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको तीनों चीज़ें सिखा दी हैं कि क्लास के अंदर हम कैसे कॉल बाय वैल्यू, कॉल बाय वेरिएबल एंड कॉल बाय रेफरेंस करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम ये सीखेंगे कैसे हम किसी क्लास के अंदर फंक्शन क्रिएट करते हैं और उस फंक्शन की वैल्यू वापस लेके आते हैं अपने पेरेंट फंक्शन के अंदर ओके। तो ये हम नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे, तब तक अल्लाह हाफिज़।